हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे सब कह रहे हैं? फिटफाट है, मैं मोहम्मद फैसल, आप देख रहे हैं एमडी फैसल टीवी। तो व्यूअर्स, आखिरकार आप लोग की बात मान ही लिया मैंने आप सब, क्योंकि काफ़ी कमेंट्स आते थे कि यार आपके जो बैकग्राउंड में जो बर्ड्स के आवाज़ है यार बहुत शोर करते हैं, बर्ड्स बहुत शोर करते हैं, किसकी सुने, आपकी सुने, बर्ड्स की सुने। काफ़ी मैं कमेंट्स सुनता रहा और मैं यार माइक ढूंढ रहा था काफ़ी अर्से से, तो माइक मुझे मिल नहीं रहा था। माइक मिल तो रहा था, मोबाइल से कनेक्ट नहीं होता, बाकी बड़ी मुश्किल से मुझे ये माइक मिला। कल ही जाके मैं सदर से लेके आया, सदर मार्केट से ले आया माइक में, ये देख रहे हैं आप। तो आवाज़ थोड़ी सी साफ़ आ रही होगी आज। तो बस कोशिश तो यही कर रहा हूँ इंशाल्लाह, और बेहतर वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, और इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप हम अपनी वीडियो को और बेहतर करते रहेंगे और आप लोग के लिए नई नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहेंगे। और बाकी एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए एक नई वीडियो के साथ। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो राइस के ऊपर है, यानी उबले हुए चावल। ठीक है, उबले हुए चावल जो है, उबले हुए चावल हम इसको बर्ड्स को किस तरीके से दे सकते हैं और कितनी क्वांटिटी में दे सकते हैं और कौन कौन से बर्ड्स को दे सकते हैं। ठीक है, और इसके अलावा इसके क्या क्या बेनिफिट है, उबले हुए चावल में क्या क्या चीज़ें पाई जाती है, इन सब के बारे में आज हम आपको बताएंगे। तो एक बार सबसे पहले तो यार चैनल को सब्सक्राइब करें यार, सब्सक्राइब नहीं कर रहे आप लोग यार, सब्सक्राइब करें चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा, शेयर करें मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा। और मेरे फेसबुक में भी मेरा पेज है एमडी बर्ड्स लवर के नाम से, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। मेरे पेज को भी लाइक करिए, ठीक है, और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। तो व्यूअर्स ये देखिए, ये उबले हुए चावल, इसको करना ये जैसे आमतौर पर जो चावल को उबाल कर खाया जाता है उसी तरीके से बर्ड्स को देना है। चावल लेना है आपको, ठीक है, कम मिकदार में, और जितना आप अपने बर्ड्स को देना है उसी मिकदार में देना है, चावल लेना है, और उसको बॉयल करना है। ठीक है, इसको इतना बॉयल करना है कि ये ज़्यादा नरम ना हो जाए, कि खिचड़ी ना पक जाए इसका। ये देख रहे हैं, ये ज़्यादा नरम नहीं है, खिचड़ी नहीं बनाया, ये देखो थोड़ा सख्त है। तो इतना ही करना है, ज़्यादा नरम नहीं करना है, ठीक है, वरना खिचड़ी बन जाएगा। तो थोड़ा सा हल्का हल्का सख्त, हल्का हल्का सख्त रहे, सॉफ्ट रहे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको उबाल लेना है। तो व्यूअर्स चलो हम और इसमें बताते हैं कि ये जो राइस है हमारा, उबला हुआ चावल है, इसमें क्या क्या चीज़ें पाया जाता है जो हमारे बर्ड्स के लिए फ़ायदेमंद हो। व्यूअर्स इसमें कैल्शियम पाया जाता है, इसमें आयरन पाया जाता है उबले हुए चावल में, फास्फोरस पाया जाता है, क्लोराइड पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, ठीक है, और विटामिन ए, बी, डी और के पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें पाई जाती है इसमें, अज़ाद काफ़ी सारे पाए जाते हैं। मुझे अब जितना पता था मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा और भी बहुत चीज़ें पाया जाता है। ये वेट गेनिंग के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आपने अक्सर सुना होगा जो डाइट पर होते हैं, जो लोग जो हेल्दी लोग होते हैं, उनको डॉक्टर्स मना करते हैं कि चावल मत खाया करो आप ज़्यादा, उबले हुए चावल से परहेज़ करें। तो यही वजह है कि उबले हुए चावल वेट गेन करता है, जो हमारे बर्ड्स के वेट गेन करने में काफ़ी मदद करता है ये, ठीक है व्यूअर्स। और यार अक्सर लोग ये कहते हैं कि यार ये जो मेरे भी दोस्तों ने काफ़ी मुझे कहा है, जैसे मेरे घर पे है, उन्होंने देखा है कि ये अपना काफ़ी सारे मैं सप्लीमेंट वगैरह इनको दे रहा होता हूँ, काफ़ी सारे तो नहीं, विटामिन वगैरह मैं इनको दे रहा होता हूँ, ठीक है, विटामिन हो गया, और इसके अलावा ये कैल्शियम वगैरह की चीज़ें बना के दे रहा होता हूँ इनको, और ये जो बॉयल राइस हो गया, एग फूड हो गया, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो कह रहे यार ये तो बर्ड्स जो है जंगल में जो रहते हैं, ठीक है, जो आज़ाद बर्ड्स होते हैं, वो तो ये चीज़ें नहीं खाते, वो तो ये चीज़ें नहीं मिलती उनको, फिर वो भी तो रहते, तो ये चीज़ें क्यों देते तुम लोग। तो फिर मैंने उसे कहा भाई ये देखिए आप, बल्कि उनको क्या, मैं सबको यही कह रहा हूँ कि देखिए यार जो आज़ाद बर्ड्स होते हैं ना, तो अल्लाह ताला ने उनके अंदर इतनी सलाहियत रखी होती है कि उनको पता है कि क्या चीज़ें उनको खाना है, किन चीज़ों में क्या मिलेंगे उनको, ठीक है, उन्हें पता होता है। कभी आपने बिल्ली को घास खाते हुए देखा है? मैंने देखा। हमारे घर में धनिया के पौधे लगे हुए थे 2-4, ठीक है, गमले में। तो बिल्ली आके वो घास खा रही थी, तो मुझे किसी ने कहा है कि यार इन्हें पता होता है कि अगर इन्हें कोई बीमारी हो तो क्या चीज़ खानी चाहिए। तो इसी तरीके से यार ये जो बर्ड्स होते हैं, इन्हें पता है कि अगर इनमें कैल्शियम की कमी हो रही है तो ये क्या खाएँ। वहाँ जंगलों में मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं इनके लिए, कुदरती चीज़ें जो हम इनके एक केज में नहीं दे सकते, ठीक है, हमें पता भी नहीं होता कि ये क्या क्या चीज़ें खाते हैं। तो इसलिए हमें इनके अंदर के कैल्शियम को, मिनरल्स को बरकरार रखने के लिए हमें ये चीज़ें देने पड़ती है, सप्लीमेंट देने पड़ते हैं, बॉयल राइस और भी इसी तरीके के काफ़ी सारी चीज़ें ये देने पड़ते हैं हमें। और इसके अलावा
जब इनके बच्चे निकले तो ख़ास तौर पे ये ज़्यादा देना चाहिए। वीक अगर जब बच्चे निकले हो तो वीक में कम से कम 2 से 3 दफ़ा, बल्कि हर 2 दिन बाद इनको देनी चाहिए। ठीक है, सॉफ्ट फूड, कोई सी भी सॉफ्ट फूड हो, उसमें उबले हुए राइस भी हो सकते हैं और गंदम हो सकते हैं भीगे हुए, और ब्राइड हो सकते हैं, कुछ भी सॉफ्ट फूड हो सकते हैं। ठीक है, जो सॉफ्ट हो, यानी जो बच्चे होते हैं उनके जो बच्चों का हाजमे का अमल होता है वो काफ़ी स्लो होता है। ठीक है, वो सही तरीके से काम नहीं करता है। और आप बाजरा जो देते हैं, आप बाजरा तो देखते ही हैं कि कितना सख्त होता है बाजरा। तो बाजरा खाने की वजह से ना, तो एक तो उनकी ग्रोथ देर से होती है, क्योंकि जाहिर सी बात है कोई चीज़ हज़म देर से हो रहा है, लेट हज़म हो रहा है, तो ग्रोथ भी देर से ही होगा ना। अब देखें जो बाजरा हम देते इतना सख्त होता है, वो बच्चे खाते हैं, फिर स्लो स्लो वो हज़म हो रहा होता है, और जितने देर से वो हज़म होगा उतना ही देर से उनको ग्रोथ होगी। ठीक है, तो उनको बच्चों को सॉफ्ट फूड ज़्यादा दिया करे, जब भी चिक्स निकले सॉफ्ट फूड ज़्यादा दिया करे। इससे होगा ये कि बच्चे की एक तो ग्रोथ बहुत तेज़ी में होगी। ठीक है, और एक वो खाएंगे भी आसानी से। और एक मसला होता है इनका हाजमे की वजह से। ठीक है, अक्सर बच्चे मर भी जाते हैं, मोशन भी लग जाते हैं अक्सर, और तो काफ़ी मसले हल हो जाते हैं इससे। और हाँ, मोशन का जो है, मोशन जब भी हो ना बर्ड्स को, उनको आप बाजरा बिल्कुल रोक दें। ठीक है, ये अलग टॉपिक है, मैं इंशाल्लाह फिर बताऊंगा दूसरी वीडियो में। जो मोशन हो बिल्कुल वो आप जो बाजरा वगैरह है इनके वो रोक दें, आप उनको सॉफ्ट फूड पे जो रखें। ठीक है, इंशाल्लाह मोशन वगैरह सेट हो जाएगा। जब भी मोशन हो या बर्ड्स की सीप निकले हो, बर्ड्स कमज़ोर हो रहे हो, ठीक है, वो हाजमे की वजह से होते हैं इनके। ठीक है, तो जब कमज़ोर हो रहे हैं इनको आप गंदम दिया करें, चावल उबाल के दिया करें ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, और बच्चों के अलावा बड़ों के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि एक तो अल्मोनियम एसिड होता है, उसकी वजह से हज़म बहुत जल्दी होता है। और फिर इसमें कैल्शियम होता है, कैल्शियम को जैसे आप वो तो कैल्शियम का आप सबको ही पता है कि कैल्शियम से हड्डियाँ मजबूत होती है। तो कैल्शियम से इनके बर्ड्स के हड्डियाँ मजबूत होती है, इनके परें मजबूत होती है। और इनके जो अंडे होते हैं वो कैल्शियम, अगर कैल्शियम पूरे होंगे तो बर्ड्स के जो अंडे होंगे वो भी अच्छे होंगे, उनका साइज़ अच्छा होगा। ठीक है, तो कैल्शियम अगर पूरा हमेशा पूरा रखें अपने बर्ड्स पर, कैल्शियम पूरा रहने से उनके अंडे टूटेंगे नहीं, उनके अंडे कमज़ोर, और बाद औक़ात ऐसे होते हैं कि अंडे बिल्कुल कमज़ोर से बिल्कुल होते हैं कि टूट जाते हैं अक्सर। ठीक है, वो मसला सारा हल हो जाएगा। तो कैल्शियम आप अपने बर्ड्स पर पूरा रखें कि। और इस पर मैं आपको एक और चीज़ बता रहा हूँ जो मैं देता हूँ ना सॉफ्ट फूड में, मैं भी आपको दिखाऊँगा। एक तो इनमें होता ही कैल्शियम है। ठीक है, कैल्शियम बहुत सारी चीज़ें तो पाया जाता है, पर थोड़ी थोड़ी मिकदार में पाया जाता है। अब इसको हम और मज़ीद कैसे बेहतर करें सॉफ्ट फूड को, मैं आपको बताता हूँ। इस पर मैं करता क्या हूँ, जो चावल उबाल लिया, इस पर मैं करता हूँ कि एग शेल जो होते हैं, एग शेल को मैं बिल्कुल बारीक पीस के रखा हुआ है मैंने। ठीक है, वो इस पर छिड़क के फिर मैं देता हूँ अपने बर्ड्स को। तो मैं हमेशा ऐसे ही करता हूँ, अभी भी मैं दिखाऊँगा आपको। ठीक है, इससे एक तो वो एग शेल में आपको पता ही है कि एग शेल बर्ड्स के लिए कितना फ़ायदा, मैंने सबको ही पता है, क्योंकि एग शेल में बहुत ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है। और ये बर्ड्स के जो एग होते हैं ना, अंडे होते हैं, एग्स, वो बहुत ही अच्छे होते हैं। तो अब बहुत से लोगों के जहन में एक सवाल होगा कि हम इस सॉफ्ट फूड को वीक में कितनी दफ़ा दें, किन किन बर्ड्स को दें। ये मैं आपको बताऊं, ये तमाम बर्ड्स को आप दे सकते हैं। आप फिशर, बजीज़, फिंचेस, ठीक है, लव बर्ड्स, और ये पैरट्स वगैरह, हर बर्ड्स को आप दे सकते हैं। मुर्गी वगैरह, चूज़े, हर चीज़, हर किसी को आप दे सकते हैं। ठीक है, सबके लिए फ़ायदेमंद होता है ये। तो और चिक्स निकले हुए हो या ब्रीड पर हो, जोड़े, किसी भी सूरत में आप दे सकते हैं, इसका कोई मसला नहीं है। चाहिए गर्मियों में कोई इशू नहीं होता, गर्मियों में आप इनको डेली दे सकते हैं। ठीक है, आप डेली दें गर्मियों में, क्योंकि वैसे भी चावल की जो तासीर होती है वो ठंडी होती है। ठीक है, इसलिए आप इनको दे सकते हैं गर्मियों में, डेली दे सकते हैं। और सर्दियों में इनको हर 2 दिन बाद या 3 दिन बाद, इनको वीक में 2 दफ़ा हर बर्ड्स को दें, तमाम सेटअप को दें अपने। और जिसमें चिक्स निकले हुए हो ना, उनको आप डेली दे सकते। तो चले अभी हम इसको बनाते हैं। ठीक है, हमारे सॉफ्ट फूड को बनाते हैं और अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करते हैं और आपको दिखाते हैं। और बाद औक़ात बर्ड्स नहीं खाते, अक्सर लोगों के पास नहीं खाते ये, पर मेरे पास जितने भी सॉफ्ट फूड मैं बनाता हूँ, सबसे ज़्यादा शौक़ से जो खाते हैं गंदम और एक ये उबले हुए चावल, ये दोनों चीज़ें मेरे बर्ड्स बहुत ही शौक़ से खाते हैं। इसके अलावा मैं एक फूड बनाऊँ और भी काफ़ी सारी चीज़ें बनाता हूँ, तो इतना शौक़ से नहीं खाते हैं पर कम खाते हैं, पर ये मैं देते साथ ही शुरू हो जाते। ठीक है, तो आप इनको ये करिएगा, अगर जो ना खा रहे हो फर्स्ट टाइम अगर आप दे रहे हो, तो आप रात को इनको दाना पानी सब हटा दें, शाम को ही हटा दें, पूरी रात भूखा रखें इनको। ठीक है, सुबह उठ के इनको आप दें।
तो चलें ठीक है, मैं बना के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये मैंने एक शेल इसमें डाला हुआ है, ठीक है, ग्लेंड करके। ये भी मैं आपको बनाने का तरीका बाद में दिखाऊंगा। ये देखिए, ये ठीक है, ये इस तरीके से छिड़क के ये देखिए इस तरीके से भी मिक्स कर देना है इनको। और समंदरी जो जाग होता है उसको भी इसी तरीके से पीस के मिक्स कर लेना है, पर वो जाग मेरे पास अभी ख़त्म हो गया इसलिए मैंने नहीं मिलाया। ये देखिए, ये बन गया। अब मैं अपने बर्ड्स को दूंगा। तो ये अब अपने बर्ड्स को मैं देने जा रहा हूँ अभी। ये देखिए, चलिए ये देखिए, मैं अपने बर्ड्स को दे रहा हूँ। ठीक है, ये मैंने इनको दे दिया। ये देखें, इस वाले पेयर में चिक्स निकले हुए और इस पर मैंने अपने होगोरोमो के चिक्स भी इसमें किए हुए। 2 होगोरोमो के चिक्स इसी में डाले हुए मैंने पाल के। इसमें भी देखिए चिक्स निकले हुए, तो इसमें मैं थोड़ा ज़्यादा डाल देता हूँ, थोड़ा और डाल देता हूँ। ठीक है, और मैं आपको अभी दिखाऊँ, इसमें भी चिक्स निकला हुआ है। इसमें मैंने अपने 2 होगोरोमो के चिक्स यहाँ पर डाले हुए। और ये थोड़ा शोर कर रहा है, डर गया। ये यहाँ पर भी डाल देता हूँ। तो डर रहे, जैसे मैं थोड़ा सा दूर हटूँगा, पीछे हटूँगा, देखना कैसे सारे खाना शुरू हो जाएंगे। चले, सबको मैंने दे दिया। वीडियो में इसलिए बंद कर लिया था, थोड़ा मुश्किल हो रही थी मुझे। ओके, चले सबको मैंने दे दिया है। अब मैं आपको दिखाऊं। ये देखिए, ये देखिए सारे कितने शौक से खा रहे हैं माशाल्लाह। वो देखिए ऊपर, ये बहुत ही शौक से खाते हैं मेरे जो बर्ड्स है। तो मेरे जो राइस देता हूँ मैं इनको, जब भी चावल देता हूँ उबाल कर, तो बहुत शौक से खाते हैं ये देख रहे हैं। ये माशाल्लाह सारे बर्ड्स ही मेरे बहुत शौक से खाते। ये कहाँ गया? और ये मेरे फिंच देखे, फिंच भी काफ़ी शौक से खाते हैं, उड़ गए ऊपर। ठीक है, ये मेरे चिक्स देखे एग्जीबिशन के और होगोरोमो के चिक्स जो। तो बस आज की हमारी मुलाकात बस यहीं तक थी। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, और हमारे जो फेसबुक पेज है उसका नीचे लिंक दिया हुआ है, फिर से कह रहा हूँ मैं, उस पेज को ज़रूर लाइक करिए। ठीक है, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। आप कमेंट्स नहीं करते आप लोग, और कमेंट्स करें कि वीडियो आपको कैसी लगी और मेरे वीडियो को बेहतर बनाने के लिए और मुझे क्या क्या करना होगा। क्योंकि कुछ भाई है, उनके बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने मुझे कहा कि यार आपकी वीडियो की जो साउंड है वो थोड़ा सा सही नहीं है, आपकी वीडियो की जो आवाज़ है, यानी बैकग्राउंड जो साउंड है, या जो बर्ड्स के जो बहुत शोर करते हैं बर्ड्स, ठीक है, इस वजह से उनको थोड़ा मुश्किल होती है वीडियो को सुनने में। तो चलो, उन्होंने कहा है, उनके कमेंट्स की वजह से मैं थोड़ा अपना वीडियो को सुधारने के लिए, तो मुझे पता नहीं था, मुझे तो अपनी वीडियो अच्छी लग रही थी, पर उन्होंने कहा कि नहीं भाई, आवाज़ का थोड़ा मसला है, आपको कुछ करना होगा। तो ये मैं जाके ये माइक ले आया मैं। ठीक है, तो आप लोग भी सब बताएं कि वीडियो और बेहतर बनाने के लिए और क्या क्या करना है। ठीक है भाई।
वो ये नहीं कह दिया कि यार बड़ा वाला कैमरा ले आओ, तो ये नहीं कर सकता मैं कि भाई आपका रिज़ल्ट अच्छा करने के लिए बड़ा सा कैमरा ले आओ आप, भाई इतना इतना नहीं कर सकता। बाकी जितने हो सकते कोशिश करेंगे वीडियो बेहतर बनाऊँ आप सबके लिए, और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाते रहूँ। और आप बताएं और मुझे क्या क्या करना होगा वीडियो के लिए, आप लोग के लिए क्या क्या वीडियो बनाऊँ, आप लोग को क्या क्या जानना है मुझे आप बताएं, मुझे कमेंट्स करें आप। ठीक है व्यूअर्स, ओके, अल्लाह हाफिज़।